बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन एंड यू आर एंजॉयिंग दिस ऑनलाइन सेशन। आई थिंक यू आर वेटिंग फॉर योर नेक्स्ट लेक्चर। लेट्स स्टार्ट अवर कंप्यूटर सब्जेक्ट इन विच वी हैव स्टार्टेड चैप्टर नंबर 2 विच इज़ नेम्ड एज डेटा टाइप्स असाइनमेंट्स एंड इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट्स। एज यू नो दैट डेटा टाइप इज एन एट्रीब्यूट ऑफ डेटा विच टेल्स द कंपाइलर और एनी अदर ट्रांसलेटर हाउ द प्रोग्रामर इंटेंड्स टू यूज़ द डेटा। Most programming languages support basic data types of floating point numbers, integer numbers, characters and boolean type of data. And we know that assignment statements copies a value into the variable and input statements are used for input and output statements are used for output. The topic we are going to discuss here is basic statements. First of all, you must know that what is BASIC. BASIC is a computer language which stands for Beginner's All Purpose Symbolic Instruction Code. And if we talk about statement, we can say these are the commands that a programmer gives to the computer to do some action. And BASIC statements are the statements, or we can say these are the commands that are given to the computer to solve our problems. We can define the statement as it is a command that the programmer gives to the computer. For example, अगर हम computer से किसी भी statement का print लेना चाहते हैं तो इसके लिए हम print command use करेंगे। हर command को write करने का कोई syntax होता है। Print command का syntax ये होता है, first of all we will write print, after this we have to write parenthesis and in the double quotation we can write any statement that we want to print. Here we write print and in double quotation hello world is written. In this way hello world is printed on the screen. Hello world की place पे हम कोई भी statement write कर सकते हैं, कोई भी string write कर सकते हैं and string is a collection of characters. बहुत से characters हम यहाँ पे write कर सकते हैं that we want to print on the screen. Different types of statements are used in a program. हम प्रोग्राम राइट करते हुए बहुत सी स्टेटमेंट्स यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल हम प्रिंट स्टेटमेंट यूज़ करते हैं कोई भी प्रिंट लेने के लिए, इसी तरह हम इनपुट स्टेटमेंट यूज़ करते हैं कुछ भी डाटा एंटर करने के लिए, और इसके अलावा हम रीड डाटा स्टेटमेंट यूज़ करते हैं डाटा को स्टोर करवाने के लिए या फिर उसे रीड करवाने के लिए। बहुत सी स्टेटमेंट्स यूज़ की जाती हैं, बट हेयर वी डिस्कस ओनली 3 स्टेटमेंट्स विच आर रीड डाटा स्टेटमेंट, इनपुट स्टेटमेंट एंड प्रिंट स्टेटमेंट। Firstly, I will explain read data statement. If we talk about data statement, we can say this statement is used to store the value or data. हम किसी भी किस्म का data, कोई numeric value या फिर कोई string constant को हम save कर सकते हैं by using a data statement. This statement is used to store the numeric and string constant that are accessed by a read statement. Numeric value कोई भी value हो सकती है from 0 to 9. And string constant are always written in double quotation. तो इस तरह की values को save करने के लिए हम data statement use करते हैं। हर statement को लिखने का एक syntax होता है। Syntax कहते हैं किसी भी rule को जो हम एक program write करने के लिए use करते हैं। Syntax for data statement is, firstly data is written in capital letters. After this we have to write constant. If we use many constants, then these are separated by commas. So we can write comma separated list of constants. सबसे पहले हम डेटा एक कीवर्ड है वो राइट करेंगे, उसके बाद हमने एक कॉन्स्टेंट राइट करना है। अगर हम बहुत ज़्यादा कॉन्स्टेंट्स राइट कर रहे हैं तो उन सबको कॉमा से सेपरेट कर दिया जाएगा। इस तरीके से हम कोई भी न्यूमेरिक या फिर कोई स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट को स्टोर करवा सकते हैं। नेक्स्ट इज रीड स्टेटमेंट। This statement is the complementary part of the data statement. The read and data statements are always used in conjunction. Read और data statement दोनों को हमेशा एक साथ ही use किया जाता है। This statement reads values from the data statement and assigns them to the corresponding variables. For example, हमारे पास एक data statement है जिसमें हमारे पास data है 10, 20 और 30, 3 numbers हैं हमारे पास, और हमारे पास एक रीड स्टेटमेंट है जिसमें हमारे पास 3 वेरिएबल्स हैं ए बी और सी। तो रीड स्टेटमेंट ने अब वैल्यूज़ को रीड करना है फ्रॉम द डेटा स्टेटमेंट।
तो ए की वैल्यू 10 हो जाएगी, बी की 20 एंड सी की 30। इस तरीके से रीड और डेटा स्टेटमेंट्स एक दूसरे के साथ वर्क करती हैं, जिससे वैल्यूज को रीड किया जाता है फ्रॉम डेटा स्टेटमेंट्स। द सिंटैक्स फॉर रीड स्टेटमेंट इज, वी विल राइट रीड इन कैपिटल लेटर्स आफ्टर दिस वेरिएबल्स आर रिटन। इफ वी यूज मैनी वेरिएबल्स देन दीज आर सेपरेटेड बाय कॉमास। सो वी कैन से द सिंटैक्स फॉर रीड स्टेटमेंट इज रीड एंड कॉमा सेपरेटेड लिस्ट ऑफ वेरिएबल्स। इस तरीके से हम किसी भी वैल्यू को रीड कर सकते हैं बाय यूजिंग अ रीड स्टेटमेंट। हेयर यू कैन सी एन एग्जांपल। दिस प्रोग्राम डिमॉन्स्ट्रेट द यूज ऑफ डाटा एंड रीड स्टेटमेंट। इस प्रोग्राम में हम डाटा और रीड स्टेटमेंट को एक साथ यूज करेंगे। रीड स्टेटमेंट किसी भी वेरिएबल की वैल्यू को रीड करने के लिए यूज होती है फ्रॉम द डाटा स्टेटमेंट, और डाटा स्टेटमेंट हम यूज करते हैं किसी भी वैल्यू को स्टोर करवाने के लिए। तो यहाँ पे हम 3 वेरिएबल्स यूज करेंगे, ए बी एंड सी डॉलर। इन द फर्स्ट लाइन वी विल राइट रीड इन कैपिटल लेटर्स, आफ्टर दिस वी राइट 3 वेरिएबल्स विच आर ए बी एंड सी डॉलर साइन। सी डॉलर साइन हम एवरेज के लिए ले रहे हैं, हमने यहाँ पे एवरेज फाइंड करनी है इन नंबर्स की। आफ्टर दिस वी राइट प्रिंट एंड द फार्मूला फॉर फाइंडिंग द एवरेज, सी डॉलर साइन इक्वल टू ए प्लस बी ओवर 2। इन द नेक्स्ट लाइन वी यूज डेटा स्टेटमेंट, फॉर दिस वी विल राइट डेटा एंड द वैल्यूज आर स्टोर्ड इन दिस स्टेटमेंट विच आर 10 एंड 20। आफ्टर दिस वी विल राइट एवरेज इन डबल कोटेशन, और डबल कोटेशन में जो भी स्ट्रिंग लिखी होती है वो एज इट इज प्रिंट हो जाती है। इट मीन्स एवरेज एज इट इज प्रिंट होगा, और एवरेज को हम फाइंड करेंगे बाई यूजिंग अ फार्मूला ए प्लस बी ओवर 2। आफ्टर दिस वी राइट एंड स्टेटमेंट, इट मीन्स दैट हमारा प्रोग्राम एंड हो गया। नेक्स्ट वी यूज रन कमांड। रन कमांड इज यूज टू एग्जीक्यूट द प्रोग्राम। अब जब हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा एवरेज इक्वल टू 15, बिकॉज बाई यूजिंग द फार्मूला ए प्लस बी ओवर 2, हेयर द वैल्यू ऑफ ए इज 10, द वैल्यू ऑफ बी इज 20। वेन वी एड बोथ दीज नंबर्स इट विल गिव अस 30, एंड वेन 30 इज डिवाइडेड बाई 2 इट विल गिव अस 15। सो द एवरेज ऑफ गिवन नंबर्स इज 15। नेक्स्ट इज इनपुट स्टेटमेंट। यू नो दैट एनीथिंग गिवन टू द कंप्यूटर इज कॉल्ड इनपुट, एंड इनपुट स्टेटमेंट इज यूज टू इनपुट डेटा फ्रॉम द यूजर ड्यूरिंग द प्रोग्राम एग्जीक्यूशन। द सिंटैक्स फॉर इनपुट स्टेटमेंट इज, फर्स्टली वी विल राइट इनपुट इन कैपिटल लेटर्स, आफ्टर दिस सेमीकोलन इज रिटन इन ब्रैकेट्स, एंड इन द नेक्स्ट ब्रैकेट वी विल राइट प्रॉम्प्ट स्ट्रिंग, एंड आफ्टर दिस वी विल अप्लाई सेमीकोलन। प्रॉम्प्ट स्ट्रिंग कहते हैं एक मैसेज को जो स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाता है ताकि यूजर करेक्ट डाटा एंटर कर सके। वी कैन से प्रॉम्प्ट स्ट्रिंग इज द मैसेज दैट इज डिस्प्लेड ऑन द स्क्रीन टू असिस्ट द यूजर टू इनपुट करेक्ट डाटा। और सबसे एंड पे हम वेरिएबल राइट करते हैं, अगर बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स यूज कर रहे हैं तो उन्हें कॉमा से सेपरेट कर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, If we want to find the circumference of the circle, then we use input statement here firstly. In the first statement, we will write input, and in the double quotation, we write enter the radius of the circle. जो भी string double quotation में लिखी होती है वो as it is computer की screen पर print हो जाती है। After this, we apply comma, and then we will write radius in capital letters. This will give us the value of the radius. In the next line, we write the formula for finding the circumference of the circle. The formula is equal to 2 multiply 3.14 multiply radius. Here, the radius is the value that is entered by the user. And in the next statement, we use print command for taking the print of the circumference of the circle. In the print statement, we write print firstly, and in the double quotation, we will write circumference equal to. After this, we will write the word circumference in capital letters, which will give us the value after solving the formula. And in the next statement, we write end. End statement से हमें ये पता चलता है कि हमारा program यहाँ पे complete हो गया। After this, we write okay. जब हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे बाय यूजिंग अ रन कमांड,
तो सबसे पहले स्क्रीन पे ये हमें स्टेटमेंट शो होगी, एंटर द रेडियस ऑफ द सर्कल. फॉर एग्जांपल, इफ़ वी टाइप 2.7 फ्रॉम द कीबोर्ड, देन बाय यूजिंग द फार्मूला 2 × 3.14 मल्टीप्लाई द रेडियस एंटर्ड बाय द यूज़र 2.7. इन तीनों का प्रोडक्ट जब हम लेंगे तो हमारे पास सर्कमफ्रेंस की वैल्यू आ जाएगी, विच इज़ इक्वल टू 16.956001281738828. In this way, we can find the circumference of the circle. After this, we will write OK. Next is print statement. Print statement से हम किसी भी statement का print ले सकते हैं या फिर किसी भी text या numbers को display कर सकते हैं screen पे. So we can say this statement is used to display text and numbers on the screen. The syntax for print statement is print in capital letters and in the bracket. वी राइट लिस्ट ऑफ एक्सप्रेशंस. हम कोई एक एक्सप्रेशन भी लिख सकते हैं और बहुत ज़्यादा एक्सप्रेशंस भी लिख सकते हैं. एन अदर मेथड फॉर राइटिंग द प्रिंट स्टेटमेंट इज़, फर्स्ट ऑफ ऑल वी यूज एक्सक्लेमेशन साइन एंड इन द ब्रैकेट वी राइट लिस्ट ऑफ एक्सप्रेशंस एंड इन द एंड वी यूज सेमी कॉलन. इन दिस वे वी कैन टेक द प्रिंट ऑफ एनी स्टेटमेंट. फॉर एग्जाम्पल, इफ वी वॉन्ट टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो इसके लिए हम टू वेरिएबल्स लेंगे, एल एंड एच, वेयर एल स्टैंड्स फॉर लेंथ एंड एच स्टैंड्स फॉर हाइट. एरिया फाइंड करने के लिए हमें एक प्रोग्राम राइट करना है जिसमें हम इनपुट स्टेटमेंट भी यूज़ करेंगे और प्रिंट स्टेटमेंट भी यूज़ करेंगे प्रिंट लेने के लिए. तो सबसे पहले हम राइट करेंगे इनपुट एल, एच एंड एरिया. इन द नेक्स्ट लाइन वी राइट द फार्मूला फॉर फाइंडिंग द एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल, विच इज़ इक्वल टू लेंथ मल्टीप्लाई हाइट. आफ्टर दिस वी यूज़ प्रिंट स्टेटमेंट. First of all, we will write print in capital letters. Then we will write area equal to in double quotation. Double quotation में लिखी हुई string as it is print होगी, तो हमारे पास print आएगा area equal. After this, the value of the area is printed, which is obtained by using a formula. By using these statements, you can write a program and solve your problems. You have to learn these statements and you have to give your best. Thanks to all of you for sharing your precious time. Allah Hafiz.